खुश्क खांसी या ड्राई कफ, बलगमी खांसी या रेशादार खांसी। खांसी की एक तीसरी किस्म भी होती है जिसमें खांसी के साथ साथ फ्लू भी होता है। तो दोस्तों आज हम बात करेंगे कि इन 3 किस्म की खांसी के लिए कौन कौन सा सिरप इस्तेमाल किया जा सकता है और उसका तरीका इस्तेमाल क्या है। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं वसीम रियाज़। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल हेल्दी पाकिस्तान। चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों और फैमिली फ्रेंड के साथ ज़रूर शेयर करें। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों सबसे पहले हम बात करेंगे खुश्क खांसी की। आजकल जो पाकिस्तान में सबसे बेहतरीन और इफ़ेक्टिव सिरप है वो है पल्मोनॉल सिरप और हाइड्रालिन सिरप। तो दोस्तों पहले हम बात करते हैं पल्मोनॉल सिरप की। पल्मोनॉल सिरप सीसीएल कंपनी की प्रोडक्ट है और ये 120 ml की पैकिंग में मार्केट में मौजूद है। इस वक्त जो इसकी मौजूदा कीमत है वो है 104 रुपये। दोस्तों पल्मोनॉल सिरप एक बहुत अच्छा सिरप है और पाकिस्तान में बहुत से डॉक्टर इसको रिकमेंड करते हैं। अगर अब हम बात करें इसके तरीके इस्तेमाल की तो बालिग अफराद 1 से 2 चाय के चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसी तरह अगर बच्चा है या बच्चे हैं तो उनको निसफ़ से 1 चाय का चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा इस्तेमाल करवाया जा सकता है। तरीका इस्तेमाल इसका ये है कि नीम गर्म मसावी पानी में मिलाकर 3 से 4 मरतबा इस्तेमाल किया जा सकता है। यानी नीम गर्म पानी के अंदर शरबत को मिक्स कर 2 या 3 चम्मच जितना भी आपको डॉक्टर ने रिकमेंड किया है पानी में मिक्स कर आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद हम बात करते हैं सिरप हाइड्रालिन की। तो दोस्तों हाइड्रालिन सिरप सर्ल कंपनी की प्रोडक्ट है और ये भी 120 ml की पैकिंग में मार्केट में मौजूद है। इस वक्त जो हाइड्रालिन सिरप की कीमत है वो है 75 रुपये और इसका जो तरीका इस्तेमाल है वो कुछ इस तरह है कि 12 साल या 12 साल से ज़्यादा अफराद 2 चाय के चम्मच दिन में 3 मरतबा या 4 मरतबा इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह 6 से 12 साल तक के जो बच्चे हैं वो 1 या आधा चाय का चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह 2 से 5 साल तक के जो बच्चे हैं उनको आधा चाय का चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा दिया जा सकता है। दोस्तों हाइड्रालिन सिरप एक बहुत मशहूर और मारूफ प्रोडक्ट है और ये आपको पाकिस्तान के किसी भी छोटे बड़े मेडिकल स्टोर या फार्मेसी से बआसानी मिल सकता है। इसके बाद हम बात करेंगे रेशेदार या बलगमी खांसी के लिए जो पाकिस्तान के मशहूर और मारूफ या बेस्ट सिरप हैं उनके मुतालिक। तो नंबर 1 पर हम बात कर लेते हैं म्यूकेनल सिरप। दूसरे नंबर पर आता है एसीफाइल वेट सिरप और तीसरे नंबर पर है ब्रोनोकॉल एक्सपेक्टोरेंट सिरप। तो पहले हम बात करते हैं म्यूकेनल एक्सपेक्टोरेंट सिरप की। म्यूकेनल एक्सपेक्टोरेंट सिरप बेरेट कंपनी की प्रोडक्ट है और ये मार्केट में 60 ml की पैकिंग में आता है। म्यूकेनल एक्सपेक्टोरेंट एक शुगर फ्री सिरप है जिसको शुगर के पेशेंट भी इस्तेमाल कर सकते हैं। एक्सपेक्टोरेंट सिरप ऐसी सूरत में इस्तेमाल किया जाता है जबकि पेशेंट की छाती या चेस्ट पर और सांस की नाली के अंदर रेशा या बलगम जम गया हो और सांस लेने में मुश्किल या दुश्वारी पैदा हो रही हो तो ऐसी सूरत में एक्सपेक्टोरेंट सिरप इस्तेमाल किया जाता है। अब बात करते हैं म्यूकेनल एक्सपेक्टोरेंट सिरप का तरीका इस्तेमाल क्या है। अडल्ट के लिए म्यूकेनल सिरप 2 से 3 चाय के चम्मच दिन में 3 या 4 मरतबा इस्तेमाल किया जाता है। अतफाल यानी बच्चों में जिनकी उम्र 3 साल से कम है उनको आधा चाय का चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा दिया जा सकता है। इसके अलावा ऐसे बच्चे जिनकी उम्र 3 से 5 साल तक है उनको आधा या 1 चाय का चम्मच दिया जाता है। 6 से 12 साल तक के बच्चों के लिए 1 से 1.5 चाय का चम्मच दिन में 3 या 4 मरतबा दिया जा सकता है। दोस्तों एक्सपेक्टोरेंट सिरप में दूसरे नंबर पर आता है ब्रोनोकॉल एक्सपेक्टोरेंट सिरप। दोस्तों ब्रोनोकॉल जो एक्सपेक्टोरेंट सिरप है ये फिरोज सन्स लेबॉर्ट्री की प्रोडक्ट है और ये 120 ml की पैकिंग में मार्केट में मौजूद है। इसकी जो इस वक्त कीमत है वो है 94 रुपये।
दोस्तों ब्रोनोकॉल भी एक बहुत मौसर सिरप है चेस्टी कफ या बलगमी खांसी के लिए। तो इसका जो तरीका इस्तेमाल है वो कुछ इस तरह है। अडल्ट या बालगान के लिए 2 से 3 चाय के चम्मच दिन में 3 से 4 मरतबा इस्तेमाल किया जाता है। अगर इसको नीम गर्म पानी के अंदर मिक्स करके इस्तेमाल किया जाए तो इससे ज़्यादा इफ़ेक्टिव बनाया जा सकता है। दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में भी मैं आपको अच्छे सिरप के बारे में इंफॉर्मेशन देता रहूँगा। इसके साथ ही मुझे दें इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।